क्या तुम्हें पता है कि हमें छींक क्यों आती है? हाँ हाँ यार, कभी तो एक दिन में 10-10 छींकें आती है मेरे को तो देखो, जो बाहर एयर में जो पार्टिकल्स होते हैं जैसे कि डस्ट और स्प्रे की, वो हमारी नोज़ में एंटर करते हैं और अंदर ब्रेक डांस करते हैं, इरिटेशन करते हैं। तो इसके लिए ब्रेन के पास से सिग्नल जाता है कि भाई इससे इरिटेशन होगी, आदमी बीमार पड़ेगा, इसलिए इनको फटाक से बाहर निकालो। तो इसलिए छींक आती है, ताकि वो सारे बैक्टीरिया और पार्टिकल्स झटाक से बाहर निकल जाए। इसलिए हमें ऐसे छींक आती है बैक्टीरिया निकालने के लिए।